أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في موضع آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب العباد إلى الله تعالى أنفعهم للناس رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم صدر مجلس وعلماء کرام ومعزز سامعین اعظام اللہ رب العالمین کا بے پناہ شکر اور احسان ہے کہ رب العالمین نے ہم کو اور آپ کو اس مبارک محفل میں اکٹھا ہونے کی توفیق بخشی آئیے کچھ باتیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں کر لی جائیں اور اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ رب العالمین ہم کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے معزز حاضرین اکرام مسلمان کی زندگی دنیا میں پائے جانے والے اور لوگوں سے مختلف ہوا کرتی ہے اس کی زندگی کا ایک مقصد ایک محور ہوتا ہے مسلمان اس دنیا کے اندر آیا کیوں آیا اس کا اصل مقصد کیا ہے وہ چیز ایک مسلمان کے سامنے ہمیشہ ہونی چاہیے اور ان تمام چیزوں کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے ہم اللہ رب العالمین کے محبوب بندے ہو جائیں مسلمان میں چاہے کوئی کتنا ہی بے نمازی کیوں نہ ہو شرابی کیوں نہ ہو فسق و فجور میں
غر کے کیوں نہ ہو، لیکن اس کا مقصد ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے محبوب بندے بن جائیں۔ ایک گناہگار مسلمان، ایک شرابی مسلمان کا کی چاہت بھی یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کا محبوب بندہ بن جائے۔ آپ حدیث کو پڑھتے جائیے، بے شمار احادیث آپ کے سامنے سے یوں گزریں گی کہ اللہ رب العالمین کی نگاہ میں بہتر بندہ یہ ہے، اللہ رب العالمین کی نگاہ میں سب سے بہتر اعمال یہ ہیں۔ کون سے بہتر اعمال ہیں؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الاعمال الى اللہ تعالی الحب فی اللہ والبغض فی اللہ۔ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے بہتر عمل جو ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ الحب فی اللہ، اللہ رب العالمین کے لیے محبت کیا جائے۔ ہم کسی بندے سے محبت کریں، کسی شخص سے دوستی کریں، اس دوستی کا مقصد صرف اور صرف یہ ہو کہ اس دوستی کے ذریعہ اللہ رب العالمین راضی ہو جائے، کوئی دوسرا مقصد اس چیز کا، اس دوستی کا، اس محبت کرنے کا کوئی دوسرا مقصد نہ ہو۔ پیسہ حاصل کرنا، اس دوستی کے ذریعہ شہرت حاصل کرنا، اس دوستی کے ذریعہ مارکیٹ میں، معاشرے میں اپنا نام اونچا کر لینا، یہ مقاصد اس میں شامل نہ ہو۔ الحب فی اللہ صرف اور صرف اس کا مقصد یہ ہو کہ اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے۔ صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے ان رجلا زار اخا له فی قرية، صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ ایک بندہ ایک دوسرے گاؤں، ایک دوسرے محلے میں اپنے ایک مسلمان بھائی کی زیارت کرنے کے لیے، اس کے حال احوال دریافت کرنے کے لیے جا رہا تھا۔ اللہ رب العالمین نے اس بندے کے پیچھے ایک بندے، ایک فرشتے کو مقرر کیا۔ وہ فرشتہ آیا، الى اين تريد، اے سفر کرنے والے شخص، الى اين تريد، آپ جا کہاں رہے ہیں، آپ کا مقصد کیا ہے؟ قال ان اخي، ان اخا لي في قريه، میرا ایک فلاح بھائی ہے، میں اس سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، میں حال احوال دریافت کرنا چاہتا ہوں۔ اس فرشتے نے جو انسانی شکل میں آیا ہوا تھا پوچھتا ہے، حل من نعمت تردها علیہ، کیا کوئی چیز ہے، کوئی سامان ہے جس کو تم اس کو واپس کرنا چاہ رہے ہو؟ قال لا الا انی احبہ فی اللہ، کہا نہیں، بات ایسی نہیں ہے، میں نہ اس سے کچھ لینا چاہتا ہوں، نہ اس کو میں کچھ دینا چاہتا ہوں، میں اس کی زیارت صرف اور صرف اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ میں اس سے اللہ رب العالمین کے لیے محبت کرتا ہوں۔ میرا مسلمان بھائی ہے، ہمارے اور اس کے بیچ میں اسلام کا رشتہ ہے۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا انعام اس فرشتے نے سنایا، کہا اللہ رب العالمین نے مجھ کو بھیجا ہے صرف اور صرف اس لیے تاکہ میں تم کو جا کر یہ بتا سکوں کہ اللہ رب العالمین بھی تم سے محبت کرتا ہے، اس لیے کہ تم اللہ رب العالمین کے ایک بندے سے صرف اور صرف اس لیے محبت کرتے ہو کہ وہ شخص مسلمان ہے۔ ہمارے دوستی کا مقصد آج کیا ہے؟ ہماری دوستی کا مقصد مال حاصل کرنا، اس فلاں بندے سے دوستی کر لے کچھ پیسہ مل جائے گا، فلاں بندے سے دوستی کر لے سماج میں ان کا ایک نام ہے،
हम भी मशहूर हो जाएंगे, फला साहब से दोस्ती कर ले, कुछ मादी फ़ायदा हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, हदीस कुदसी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى إن محبتي وجبت للمتحابين فيا। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि मेरी मोहब्बत उस बंदे पर वाजिब हो गई, उन दो बंदों पर जो सिर्फ़ और सिर्फ मेरी रज़ा की खातिर आपस में मोहब्बत करते हैं। उनके मोहब्बत करने का दूसरा कोई मकसद नहीं, लिल मुतहाबीन फिया, सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए मोहब्बत करते हैं। लिल मुतजालिसीन फिया, उन लोगों के लिए मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई जो सिर्फ और सिर्फ मुझे खुश करने के लिए आपस में मिल बैठते हैं। इस मजलिस को मुनक़िद करने का क्या मकसद है? हम मजलिस में अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस घर में जमा होंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बातें सुनेंगे, उस पर अमल करेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे राज़ी हो जाएगा। कितने ऐसे लोग हैं जिनको ना मैं जानता हूँ, जो ना हमको जानते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस घर में उनको आने का मकसद सिर्फ ये है ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन राज़ी हो जाए। लिल मुतजालिसीन फिया, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को खुश करने के लिए वो यहाँ बैठ गए। लिल मुतज़ाविरीन फिया, एक दूसरे से मिलना सिर्फ़ और सिर्फ उनका इसलिए है ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन राज़ी हो जाए। लिल मुतबादिलीन फिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि उन लोगों पर भी मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को खुश करने के लिए आपस में एक दूसरे पर खर्च करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको दिया है, आपके पड़ोसी को नहीं दिया, आप अपने पड़ोसी पर खर्च करते हैं ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन राज़ी हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको दिया, आपके रिश्तेदार को नहीं दिया, आप अपने रिश्तेदार पर खर्च करते हैं इसलिए नहीं कि आपका नाम ऊंचा हो जाए, इसलिए नहीं कि लोग आपकी तारीफ़ करें, इसलिए नहीं कि लोग आपकी चाय खाने में इधर उधर ये बयान करें कि फला साहब बहुत अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में खर्च करते हैं। आपके देने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को राज़ी करना हो। लिल मुतबादिलीन फिया, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को खुश करने के लिए जो लोग खर्च करते हैं आपस में, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि उन लोगों पर मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई। सबअतुन यज़िल्लुहुम अल्लाहु फी ज़िल्लिह यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सात किस्म के लोग ऐसे हैं, सात किस्म के लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको उस दिन जब सूरज बिल्कुल करीब होगा, एक मील के फासले पर होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको अपने अर्श के साए में जगह देगा, सात किस्म के लोग होंगे। सात किस्म के लोगों के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया और उन लोगों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रजुलान तहाब्बा फिल्लाह इज्तमा अलैहि व तफर्रका अलैहि। अल्लाह रब्बुल आलमीन उन दो बंदों को भी अपने अर्श के साए में जगह देगा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए सिर्फ़ मोहब्बत करते हैं। तहाब्बा फिल्लाह इज्तमा अलैहि व तफर्रका अलैहि, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए मोहब्बत करते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए ही इकट्ठे होते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए ही उनके दरमियान दूरी होती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे को, ऐसे शख्स को अपने अर्श के साए में जगह देगा। यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु, जिस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के साए के अलावा कोई साया न होगा। हमारा मकसद क्या है?
हमारा मकसद ये है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के महबूब बंदे बन जाए। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, कहते हैं अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को हसन कहा है। फरमाया अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احب العباد الى الله تعالى انفعهم للناس। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बंदों में सबसे बेहतर शख्स वो है जो लोगों के लिए सबसे मुफीद हो, सबसे कारआमद हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको माल दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको ताकत व कुव्वत दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको ओहदा दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको ऐसी नेमत दी जिसके ज़रिए आप दूसरे को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, लेकिन आप ना अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में माल खर्च करते हैं, ना जब किसी मज़लूम के ख़िलाफ़ खड़ा होना हो ना आप अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हैं, जब किसी के लिए अपने ओहदे का इस्तेमाल करना हो जायज़ इस्तेमाल आप अपने इस ओहदे का इस्तेमाल नहीं करते, आप कारामद नहीं हैं, आप कारामद नहीं हैं, आप मुफीद नहीं हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह में आप बेहतरीन बंदे नहीं हैं। अहब्बुल इबादी इलल्लाह तआला अनफअहुम लिन्नास, सबसे बेहतर बंदा, सबसे अच्छा बंदा वो शख्स है जो लोगों के लिए कारामद हो। वल्लाहु फी आउनि लअब्दी मा कान लअब्दु फी आउनि अखीह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदे की मदद में रहता है जब तक कि बंदा अपने भाई की मदद में रहता है। किसी शख्स को, अपने आपके मुसलमान भाई को पैसे की हाजत हो जाए, आपके पास हो लेकिन आप बखिली से काम लें, सदका व खैरात आप ना करें, किसी मुसलमान भाई को मकान की हाजत हो जाए, आपका मकान तैयार खाली पड़ा हो, आप उसको चंद दिनों के लिए, चंद महीनों के लिए, चंद हफ्तों के लिए अपना मकान अलाट ना कर दें, छोटी छोटी चीज़ों को आप अपने पास रोके रखें जिसको आप इंतहाई आसानी के साथ अपने मुसलमान भाई की मदद के लिए दे सकते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह में आप बेहतरीन बंदे नहीं हैं। आप लाख नमाज पढ़ लें, आप रोज़ा रख लें, हज और उम्रे अदा कर लें, आप अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह में बेहतरीन, सबसे बेहतरीन बंदे नहीं हैं। वल्लाहु फी आउनि लअब्दी मा कान लअब्दु फी आउनि अखी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको नेमत से नवाजा, उस नेमत के ज़रिए आप अपने मुसलमान भाई की मदद नहीं कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस नेमत को आपसे छीन लेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन उस नेमत को आपसे छीन लेगा। अजान का वक्त हो गया इंशाअल्लाह अज़ीज़, बाकी बातें अजान बाद होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही व मन तबिअहुम बिहसान इला यौमिद्दीन व बाद। मोहतरम हाज़रीन जलसा, बात ये चल रही थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के महबूब बंदे कौन से हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के महबूब बंदे कौन से हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, अहब्बुल इबादी इलल्लाह ताला अनफअहुम लिन्नास,
उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, وَأَحَبُّ الْأَعْمَالِ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى سُرُورٌ تُدْخِلُهُ فِي قَلْبِ مُسْلِمٍ. ये तो बात हो गई बेहतरीन बंदे कौन हैं. उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं सबसे बेहतरीन अमल कौन सा है अल्लाह रब्बुल आलमीन की नज़र में. फरमाया सुरूरुन तुदखिलुहु अला कल्बी मुस्लिम, वो खुशी है जो खुशी तुम किसी मुसलमान बंदे के दिल में डालते हो, जो तुम किसी मुसलमान बंदे को जो खुशी तुम देते हो वो खुशी अल्लाह रब्बुल आलमीन को बहुत महबूब है. सुरूरुन तुदखिलुहु अला कल्बी मुस्लिम. किस तरीके से हम एक मुसलमान बंदे के दिल में खुशी को डाल सकते हैं, जब मुलाकात करें अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू क्या हाल है, जब मुलाकात करें सलाम करें. फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफशुस्सलाम व अतिउमुत्तआम وَصِلُوا الْأَرْحَامِ وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامٌ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ بِسَلَامٍ. सलाम को आपस में रिवाज दो. जब मुसलमान मुसलमान से मिले सलाम करे. وَأَطْعِمُوا الطَّعَامَ, लोगों को खाना खिलाओ. हम अपना जायजा लें, हम अपने मुसलमान भाई को मिलते हैं तो सलाम करते हैं या नहीं करते. अपना हम जायजा लें, हम किसी बंदे को खाना खिलाते हैं कि नहीं खिलाते हैं. वसीलुल अरहाम, तीसरी चीज रिश्तेदारी को जोड़े. वसल्लू बिललैली वन्नासु नियाम, और रात के उस वक्त में उठकर अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करें, नमाज पढ़ें जब लोग सोए होते हैं. तदखुलुल जन्नत बिसलाम. तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी सुनाई, जब इन चार चीज़ों को तुम कर लोगे, सलाम को रिवाज दे लो, एक दूसरे को खाना खिला लो, आपस में रिश्तेदारी को मजबूत करो, तहज्जुद गुजारी करो, जब इन चीज़ों को कर लो तदखुलुल जन्नत बिसलाम, क़यामत के दिन जन्नत के अंदर इंतहाई आसानी के साथ सलामती के साथ दाखिल हो जाओगे. सुरूरुन तुदखिलुहु अला क़ल्बि मुस्लिम, अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह में बेहतरीन अमल वो है, वो खुशी है जो तुम किसी मुसलमान बंदे के दिल में डालते हो. कौन सी खुशी? मुसलमान को खुश करने के लिए छोटी छोटी चीजें काफी हैं. जरूरी नहीं उसे करोड़ों की संपत्ति दे दी जाए, जरूरी नहीं उसे कई लाख रुपए, कई हजार रुपए दे दी जाए तब वो खुश होगा. सुरूरुन, मुसलमान उसके जरिया खुश हो जाए, और जाहिर सी बात है वो जायज खुशी हो, नाजायज खुशी ना हो. हजरत आयशा, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में पता होगा आपको, जब वो सदका किया करते थे तो सदके में दीनार में खुशबू लगाया कर, उस अपने हाथों में बाहर खुशबू लगा कर निकला करते थे, ताकि जब वो सलाम करें, सलाम करने के बाद जब मुसाफा करें, वो हाथ में लगा खुशबू जब एक दूसरे मुसलमान भाई को के हाथ में लगे तो वो उस खुशबू से खुश हो जाए. हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा सदका किया करती, दीनार में खुशबू लगा देती, ताकि एक मुसलमान
उस दीनार से भी खुश हो कि उसकी हाजत बरारी उससे हो जाए और उसमें लगी खुशबू से भी खुश हो जाए। सुरूरुन तुदखिलहु अला कल्बी मुस्लिम। पिछले तकरीर में आपने सुना अहब्बुल इबाद इल्लाहु तआला अहसनहुम खुलुका। अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक बेहतरीन बंदे वो हैं जिनके अखलाक सबसे अच्छे हों। किसी से बोले तमीज़ के साथ बोले, किसी से मिले अच्छे अखलाक से मिले, किसी के पास जाए हंसते हुए मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को आप पढ़िए, मा तकल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला हुवा मुतबस्सिमन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी गुफ्तगू किया करते थे तो मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुस्कुराता रहता था। इल्ला हुवा मुतबस्सिमन, इसके जरिया क्या होगा? एक मुसलमान बंदा जब आपसे मिलेगा, आप हंसते हुए चेहरे के साथ मिलेंगे, दूसरा आपका भाई मुसलमान भाई खुश हो जाएगा। उसके पास जो गम होंगे वो गम कुछ देर के लिए दूर हो जाएंगे। मा तकल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला हुवा मुतबस्सिमन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी गुफ्तगू करते चेहरा मुस्कुराता हुआ होता। पढ़िए वो वाकया सही बुखारी के अंदर। इमाम बुखारी ने हदीस को नोट किया, हजरत थुमामा इब्न उसाल रदी अल्लाह ताला अन्हु का वाकया। कबीले यमामा के सरदार कैदी बनाकर लाए जाते हैं। इखलाक देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। सुरूरुन, वो खुशी जो आप किसी मुसलमान को दे सकें। देखिए किस तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशी दिया। थुमामा इब्न उसाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमान नहीं थे। जंगे यमामा में पकड़ कर लाए गए। मस्जिद नबवी के एक खंभे में आपको रस्सी से बांध दिया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। अनजिलु नास बिकद्री मनाजिलहिम, हालात जैसे भी हो अनजिलु नास बिकद्री मनाजिलहिम, लोगों को उनके हिसाब से उनकी हैसियत से उनको पहचानो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कबीले के सरदार है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब आए। माज़ा इंदक या थुमामा, ए थुमामा इब्न उसाल, ए कबीले यमामा के सरदार, माज़ा इंदक, आपके पास क्या है? गुस्से से लाल पीले थुमामा, किसी कौम का सरदार हो कैदी बना लिया जाए उसकी हालत क्या होगी? किसी मोहल्ले का सरपंच हो जाकर उसको हवालात में बंद कर दिया जाए उस वक्त उसकी हालत क्या होगी? माज़ा इंदक या थुमामा, ए थुमामा इब्न उसाल, क्या खबर है, क्या है तुम्हारे पास? अल्लाहु अकबर, गुस्से से लाल पीले थुमामा क्या जवाब देते हैं? एक सरदार है कबीले के, ऐसी हालत में भी वो सरदारी नहीं जाती। इन तुनिम तुनिम अला शाकिरिन व इन तख्तुल तख्तुल, व इन तख्तुल तख्तुल ज़ा दमिन। अय मोहम्मद, अगर आप हमें छोड़ देंगे तो आप एक शुक्र अदा करने वाले बंदे को छोड़ेंगे, हम आपके शुक्रगुजार होंगे, जिंदगी भर हम आपके इस एहसान को भूलेंगे नहीं। व इन तख्तुल तख्तुल ज़ा दमिन, अय थुमामा, अय मोहम्मद, अगर आप इस थुमामा को
इस कबीले के सरदार को अगर आप कत्ल करेंगे, इस सरदार के चाहने वाले बहुत हैं, आप एक ऐसे शख्स से को कत्ल करेंगे जिसके लोग आपसे बदला लेंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी चेहरे मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ आए थे, लेकिन वो अकड़ हजरत सुमामा के की बात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस चले गए, वापस चले गए। दूसरे दिन आए, माज़ा इंद किया सुमामा, दूसरे दिन आए वही सवाल, अए सुमामा क्या हाल है, क्या खबर है, क्या है तुम्हारे पास, वही जवाब, इन तुम आला शाकिरिन व इन तख्तुल तख्तुल गादमिन, अए मोहम्मद अगर आप मुझे छोड़ देंगे हम आपके एहसान मंद होंगे, जिंदगी भर आपका एहसान भूलेंगे नहीं, लेकिन अगर कत्ल करेंगे तो आप समझ लीजिए कि बदला लेने वाले बहुत लोग हैं। अल्लाह के नबी वापस चले गए। तीसरे दिन आए, माज़ा इंद किया सुमामा, काला इन तुम तुम आला शाकिरिन व इन तख्तुल तख्तुल गादमिन, वही सवाल वही जवाब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ कहा, अतलिकूहु सुमामा, ए मेरे सहाबे कराम, इस सुमामा को आजाद कर दो, इनकी रस्सी को खोल दो, इनको आजाद कर दो। अल्लाह अकबर। इखलाक देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, सामने वाला बंदा गुस्से से बोल रहा है, एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, कई दिन लगातार वही हालत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक देखिए, आजाद करा दिया। हजरत सुमामा इब्ने उसाल कबीले यमामा के सरदार मस्जिद नबवी से निकलते हैं, आजादी पाते हैं, कुछ दूर जाते हैं, गुस्ल करते हैं, वापस मस्जिद नबवी के अंदर तशरीफ लाते हैं, कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मुसलमान हो जाते हैं। मुसलमान होने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं काफिर था, जब मैं कैदी था, उस वक्त मेरी निगाह में दुनिया के अंदर सबसे बदनुमा चेहरा अगर कोई था तो वो आपका था, वो मोहम्मद का था, लेकिन आज अगर मुझसे कोई पूछे इस रुए जमीन पर सबसे बेहतर बंदा कौन है, तो मेरा जवाब ये होगा कि सबसे बेहतर बंदा रुए जमीन पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्यों मुसलमान हुए, क्यों इस्लाम लाए? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जान से मारने की धमकी नहीं दी थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको उन पर जोर जबरदस्ती नहीं किया था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक उनको इस्लाम लाने पर मजबूर कर दिया। सुरूर तुदखिलुहु अला कल्बि मुस्लिम, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नज़दीक सबसे बेहतर आमाल वो है, अमल वो है जो खुशी तुम किसी मुसलमान बंदे को देते हो। औ तक्शफ़ अन्हु कुर्बतन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे हदीस में इरशाद फरमाया, हदीस को बहुत गौर से सुनिए, आज हमारा हाल क्या है, हम इस हदीस की रोशनी में अपने आमाल का जायजा लें। औ तक्शफ़ अन्हु कुर्बतन, अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह में, अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक या तो सबसे बेहतर अमल वो है कि जिस अमल के जरिए हम अपने किसी मुसलमान भाई की मुसीबत को दूर कर देते हैं। औ तक्शिफ अन्हु कुर्बतन, एक परेशान मुसलमान भाई हमारे नजदीक आता है, हमारे पास आया, हाजी साहब घर में बच्चा बीमार है, पैसे नहीं है इलाज के लिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको नवाजा है, लाखों की करोड़ों की प्रॉपर्टी आप खरीद रहे हैं, आपके सामने बैठने वाला बंदा
आपके पास आने वाला साहिल आपका मुसलमान भाई, अगर उसको आप 100 दे दे, 500 दे दे, 1000 रुपए दे दे, अपने बंदे अपने बच्चे की वो इलाज कर ले, लेकिन आपके निगाह में आपकी नज़र में ये है कि अभी फला जमीन है उसको खरीदना है, आपने नहीं दिया उसको वापस लौटा दिया, आप अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह में बेहतरीन बंदे हो ही नहीं सकते। औ तकशिफ अनहु कुर्बतन, आप किसी मुसलमान भाई की तकलीफ को दूर कर दें। वाकया याद करिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहली वही नाजिल होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हाल होकर अपने घर तशरीफ लाते हैं, जम्मिलूनी जम्मिलूनी दस्तिरूनी दस्तिरूनी, ऐ मेरी बीवी खदीजा में मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो, इन्नी खशीतु आला नफ्सी, फला फला वाकिया हो गया, एक फरिश्ता आया था, ऐसी ऐसी बातें वो बता गया, खशीतु आला नफ्सी, मुझे ये डर है कि मेरी जान निकल जाएगी, मैं मर जाऊंगा। क्या फरमाया हजरत खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने, उम्मुल मोमिनीन ने, कल्ला ला युखजीक अल्लाह अबदा, अरे मेरे सरताज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कैसी बात कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको हरगिज़ हरगिज़ कभी भी बर्बाद नहीं करेगा, रुस्वा नहीं करेगा। ला युखजीक अल्लाह अबदा, क्यों क्यों, इसलिए कि हम लाखों कि आपने लाखों की प्रॉपर्टी खरीद लिया, इसलिए कि अरे मेरे सरताज आपने मुझे फला फला गहना बनवा कर दे दिया सोने का, इसलिए कि आप साल में हमें 20 जोड़े कपड़े लाकर दे देते हैं, क्यों अल्लाह रब्बुल आलमीन क्यों नहीं आपको रुस्वा करेगा। सुनिए उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा के इस कौल को, कल्ला कल्ला वल्लाहि ला युखज़ीक अल्लाह अबदा, इन्नका लतहमिल अल-कल वतकसिब अल-मअदूम वतुक़रिउ अज़-ज़ईफ वतसदुक़ अल-हदीस। इसलिए कि आप कमजोर लोगों के बोझ को उठाते हैं, इन्नका लतहमिल कल, कमजोर लोगों के बोझ को आप उठाते हैं। कोई कमजोर बंदा है, देख रहे हैं कि वो अपना काम सही से कर नहीं पा रहा है, कमजोर है, आपने उसको बोझ को उठा दिया। वतकसिबल मादूम, जो कमा नहीं सकता आप उसको कमा कर आप उसको खिलाते हैं, उसके हाजत को आप पूरा करते हैं। वतुक्रिउ ज़ईफ, आप मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं। हमारा हाल क्या है, दरवाजे पर मेहमान आ जाए चेहरे को बना लेते हैं, मस्जिद में खतीब साहब जुमा वाले दिन आ गए, तमाम लोग एक दूसरे की तरफ देखने लगे कि फला मोहल्ले से खतीब साहब आ गए, कौन खाना खिलाएगा, फला मोहल्ले से एक मुसाफिर आ गया मस्जिद में ठहरा हुआ है, कौन उसको खाना देगा, कौन उस तक खाना पहुंचाएगा। वतुक्रिउ ज़ईफ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहमान नवाजी किया करते थे। वतसदुकुल हदीस, फरमाया आप जब भी बोलते हैं सच बोलते हैं, झूठ नहीं बोलते। हम दिन में 50 झूठ बोलते हैं, आंख खुलती है तब से झूठ बोलना शुरू करते हैं, आंख बंद होती है तब उसके पहले तक झूठ बोलते रहते हैं। व तस्दुकुल हदीस, है महमूरगंज में, बता दिया बनारस के बाहर है घर में फोन आया, अभी मैं घर पर नहीं हूं। व तस्दुकुल हदीस, सच को अपनाइए। वकूनू मा सादिकीन, सच्चे लोगों में से हो जाइए। उसके बाद क्या फरमाया, वतसिलु रहम, रिश्तेदारी को जोड़ते हैं। उसके बाद क्या फरमाया, वतुईनु अला नवाइबिल हक,
आप जब भी मदद करते हैं हक की मदद करते हैं। दो लोगों में लड़ाई हो गया, झगड़ा हो गया, कहा सुनी हो गई, हाजी साहब है गलत है, लेकिन हम किस तरीके से हाजी साहब को कहें कि आप गलत हैं। पैसे वाले हैं, किस तरीके से हम उनको कहें कि सेठ साहब आप गलत हैं। दोस्त है, किसी बंदे से झगड़ा कर लिया, लड़ाई हो गई, किस तरीके से हम अपने दोस्त को कहें कि ऐ मेरे दोस्त है तुम यहां गलत कर रहे हो। وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی مدد کرتے حق کی مدد کرتے، مظلوم کی مدد کرتے، ظالم کے خلاف ہوا کرتے تھے۔ وَاللَّهِ لَا يُخْزِيكَ اللَّهُ أَبَدًا۔ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کام کو انجام دیتے ہیں، اللہ رب العالمین کبھی بھی آپ کو رسوا نہیں کر سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ من فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة۔ یاد کریے اس حدیث کو، اس حدیث کی روشنی میں ہم اپنی زندگی کو کتنا گزار رہے ہیں، سماج میں رہتے ہیں، معاشرے میں رہتے ہیں، فکر رہتی ہے آپ کو کس طریقے سے سماج اسلامی سماج بنے، کس طریقے سے معاشرہ صحابہ کرام والا معاشرہ بنے۔ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، من فرج عن مسلم کربۃ من کرب الدنیا، جو اپنے کسی مسلمان بھائی کی کسی مصیبت کو، دنیاوی مصیبت کو دور کر دیتا ہے، اللہ رب العالمین اس سے یہ وعدہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کو قیامت کے دن اس کی مصیبت کو دور کرے گا، اس کی مصیبت کو دور کرے گا، اللہ رب العالمین کا یہ وعدہ ہے۔ اس کے بعد کیا فرمایا؟ او تقضی عنہ دینا، یا تو اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے بہتر عمل یہ ہے کہ کسی کی طرف سے اس کے قرض کو دے دیا جائے، اس کے اوپر سے اس کے قرض کو ختم کر دیا جائے، یہ بھی اللہ رب العالمین کے نزدیک بہت ہی بہترین عمل ہے، سب سے بہترین عمل ہے۔ او تقضی عنہ دینا، آج ہمارے پاس 1000 روپے ہو، کوئی ہمارا مسلمان بھائی 100 روپے قرض مانگ لے، ہم دینے پر راضی نہیں ہوتے۔ ہمارے پاس 5000 ہو، 10000 ہو، کسی مسلمان بھائی کو ضرورت ہو جائے، جیب میں موجود ہوگا، ہم معذرت کر دیں گے، نہیں بھائی میں نہیں دے سکتا۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم قرض تو لے لیتے ہیں لیکن پھر دینے کا نام نہیں لیتے، قرض ہم لے لیں گے لیکن دینے کا نام نہیں لیں گے، اسی لیے جو قرض دیتا بھی ہے اس کے بعد دینا چھوڑ دیتا ہے۔ لیکن حدیث شریف کے اندر یہ نہیں آیا، حدیث شریف کے اندر آتا ہے جو شخص قرض دیتا ہے اللہ رب العالمین اس کے بدلے میں اس کو 18 گنا بڑھا کر اس کے حسنات کو لکھتا ہے۔ مصیبت تو یہ ہے، دے دیا اپنے دوست کو 1000 روپے قرض، اپنے پڑوسی کو دے دیا 500 روپے قرض، اپنے ایک تعلقاتی کو 10000 روپے قرض دے دیا، وعدہ کیا تھا 10 تاریخ کو لوٹا دیں گے، نہیں لوٹایا، پیسے ہیں نہیں لوٹایا، مایوس ہو گئے، اب آگے سے کسی کو قرض نہیں دیں گے، آگے سے کسی کو قرض نہیں دیں گے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے جس کسی نے اپنے کسی مسلمان بھائی کو قرض کے نام پر پیسہ دیا، کوئی رقم دی اور اس کی متعینہ مدت تک وہ شخص نہیں لوٹایا، 10000 روپے دے دیا 10 تاریخ کو لوٹانا تھا نہیں لوٹایا، حدیث شریف کے اندر آتا ہے 11 تاریخ کو
12 तारीख को, 13 तारीख को, 14 तारीख को, मतलब ये कि हर दिन उसके आधे पैसे को अल्लाह रब्बुल आलमीन आधे पैसे का अज्र लिखेगा। 10,000 रुपये दिया, नहीं लौटाया, 11 तारीख आई, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके हसनात में लिख देगा कि इस बंदे ने आज 5,000 रुपये अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में खर्च किया। इसका भी सवाब है, किसी तरीके से इसमें घाटा नहीं है, कर्ज देकर किसी तरीके से नुकसान नहीं है। हदीस शरीफ के अंदर क्या आता है, हदीस शरीफ के अंदर आता है जिसने अपने किसी मुसलमान भाई को कर्ज दिया और कर्ज देकर वो शख्स उसका मुसलमान भाई कर्ज वापस नहीं कर पा रहा है, कोई दूसरा बंदा उसकी तरफ से खड़ा हुआ, मेरे भाई मुझसे पैसा लीजिए, इसके कर्ज को खत्म कर दीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको कयामत के दिन अपने अर्श के साए में जगह देगा। या मैंने अपने मुसलमान भाई को कर्ज दिया, देख रहा हूं वो परेशान हाल है, कर्ज को लौटाने की इस्तेदात नहीं रखता, मैंने उसके कर्ज को माफ कर दिया, मेरे भाई आप कर्ज को ना लौटाइए, मैंने उसको माफ कर दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे को भी कयामत के दिन अर्श के साए में जगह देगा। मतलब यह कि किसी तरीके से कर्ज देकर नुकसान नहीं है सिवाय फायदे के। उसके बाद हदीस के अंदर क्या है, औ तत्रुद अनहु जुआन, अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाह में बेहतरीन अमल यह है कि आप किसी बंदे की भूख को मिटा दें, उसको खाना खिला दें। औ तत्रुद अनहु जुआन, याद करिए, मुआशरा देखिए, अपने सामने मुआशरे को रखिए, कौन सा मुआशरा सहाबे कराम का। आता है एक बंदा मस्जिद नबवी के अंदर, दूर से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में पता करवाते हैं, ज़ियाफ़त करने के लिए खाना मौजूद नहीं है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं सहाबे कराम की भीड़ होती है, अला रजुल युदीफु हाद रजुल फिहाद इल्लैला, ऐ मेरे सहाबे कराम ये फला मुसाफिर है, फला बंदा है, फला जगह से आया है, मन युदीफु हाद इल्लैला, इस बंदे की आज ज़ियाफ़त कौन करेगा। एक सहाबी खड़े होते हैं, अना या रसूल अल्लाह, अना या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका ये गुलाम मौजूद है, मैं ज़ियाफ़त करूंगा। घर ले जाते हैं, ज़ियाफ़त के लिए तो हामी भर दिया, घर ले गए, बीवी से कहते हैं हादा वईफ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ मेरी बीवी बहुत खुशनसीब है हम लोग, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहमान है, इसकी ज़ियाफ़त आज हमें करनी है, खाने के लिए जो मौजूद हो करीब करो, इसको इस बंदे की ज़ियाफ़त की जाए। अल्लाहु अकबर, बीवी कहती है कुछ मौजूद नहीं है, इल्ला कूत सिबियान, क्या मौजूद है, सिर्फ बच्चे के, जो बच्चे हैं छोटे उनके खाने की चीज मौजूद है। हमारा तो हाल आज ये है, घर में अनाज मौजूद हो, खाने पीने की चीजें बचकर बाहर फेंक दी जाए, हमें तौफीक नहीं होती है कि हम किसी की ज़ियाफ़त कर सके। सहाबी रसूल का ईमान देखिए क्या कहते हैं, कहते हैं बच्चे को सुला दीजिए, बच्चे को सुला दो। जब बच्चे सो गए, सिर्फ इतनी चीज मौजूद थी कि वो मेहमान अपना पेट भर सके, चिराग को गुल किया, चिराग को बुझा दिया, चिराग को बुझाया, वो खाने की चीज मेहमान के सामने परोस दिया, उसको रख दिया, साथ में मुंह चला रहे हैं लेकिन खा नहीं रहे हैं, वो मेहमान ने अपने पेट को भरा, इसी तरह वो दोनों मियां बीवी भूखे सो गए। दूसरे दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हाजिर होते,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देखते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं फला और फला के काम की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुस्कुरा दिया। यह हदीस के अल्फाज ये है, ज़हिका अल्लाहु मिन फलान व फलाना, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रात में फला और फला फलानी बंदी के अमल की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन हंस पड़ा। अल्लाह अकबर, कितनी छोटी छोटी चीज के जरिए हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के महबूब बंदे बन सकते हैं। हदीस शरीफ के अंदर है, ला खैरा फी मन ला युज़ीफ, उस बंदे के अंदर भलाई हो ही नहीं सकती जो किसी शख्स की ज़ियाफ़त ना करना चाहता हो, ज़ियाफ़त करने में कंजूसी से काम लेता हो। ला खैरा फी मन ला युज़ीफ, अपने अंदर हम ये जज्बा पैदा करें, कोई मुसाफिर मिल जाए, कोई साहब आ जाए, कोई रिश्तेदार आ जाए, कोई आलिम दीन आ जाए, हम उनकी ज़ियाफ़त करें, हम उनकी ज़ियाफ़त करें, इसलिए कि ये चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन को बहुत महबूब है। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वलअन अमशी मा अखी व अक्ज़ी लहू हाजतह अहब इलैया मिन अन अअतकिफ शहरन फी हाज़ल मस्जिद। मस्जिद नबवी कौन नहीं जाना चाहता, मस्जिद नबवी में कौन इबादत नहीं करना चाहता, रमज़ान के दिनों में मस्जिद नबवी में कौन एतिकाफ नहीं करना चाहता, कितना नेक अमल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे ये चीज़ महबूब है कि मैं किसी मुसलमान भाई के लिए खड़ा हूँ, उसके साथ चलूँ, किस लिए, ताकि मैं उसके किसी काम को पूरा कर दूँ, उसकी हाजत को पूरा कर दूँ, ये मेरे नज़दीक ज़्यादा महबूब है इस चीज़ से कि मैं मस्जिद नबवी के अंदर, इस मस्जिद के अंदर एतिकाफ करूं। कितना बड़ा अमल है, कितनी बड़ी चीज है। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दूसरी हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं, अहब्बुल अमाल इल्लाही अन तमूत व लिसानुक रक्बन मिन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक बेहतरीन अमल यह है कि तुम मरो, तुम्हारा इंतकाल हो, तो तुम्हारी जबान जो हो वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिक्र से तर हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन का जिक्र। कोई बहुत इसमें पैसे की ज़रूरत नहीं है, इसमें बहुत वक्त की ज़रूरत नहीं है, इसमें बहुत बहुत बड़ा काम यह नहीं है, बैठे हैं, खाली बैठे हैं, सुबहानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अपनी ज़बान से हम अदा कर सकते हैं, लेकिन हम खाली बैठते हैं तो अपनी ज़बान से क्या अदा करते हैं, अपनी ज़बान से फहश चीज़ें, गाने, गाली गलौज, फला शख्स की गीबत, फला पड़ोसी की गीबत, फला रिश्तेदार की गीबत, फला दोस्त की चुगली, अन तमूत व लिसानुक रक्बन मिन ज़िक्रिल्लाह, पता नहीं मौत कब आ जाए। ये चीज़ बहुत आसान है, ये जिक्र अज़कार बहुत आसान चीज़ है। सुबहानअल्लाह, अदद खल्क़ी व मिदाद कलिमाती व वज़ीरत अर्शी व रिज़ा नफ़्सी, आप ज़बान से अदा करिए, बहुत आसान है। अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन, मैं सुबहान अल्लाह कहता हूँ, तेरी पाकी बयान करता हूँ, कितनी पाकी, आधा दाखल की उन तमाम चीज़ों के बकदरे जिसको तूने पैदा किया, वह मिदाद कलिमाती, जितने जितनी चीज़ें लिखी जा सके उन तमाम चीज़ों के बकदर, वह वज़ीरत अर्शी, अरे अल्लाह रब्बुल आलमीन, मैं तेरी पाकी इतनी बयान करता हूँ जितना तेरे
अर्श का वजन है, कितना वजन है? अल्लाह अकबर, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अर्श का वजन कितना है? इतना वजन है, आप बस अंदाजा लगा लीजिए कि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अर्श को उठाए हुए फरिश्ते होंगे वो उनके कंधे और कान की जो लौ होगी, कान और कंधे के बीच में जो फासला होगा, सबरूमियता शहरन, उसको अगर कोई तय करना चाहे उस फरिश्ते के इस कंधे और कान के दरमियान जो फासला है उसको कोई अगर तय करना चाहे तो 700 साल लगेंगे। इस किस्म के फरिश्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन के अर्श को उठाए होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन का अर्श कितना वजनदार होगा। वरिदा नफसी, अरे अल्लाह रब्बुल आलमीन, मैं तो कमजोर बंदा हूं, तेरी पाकी क्या बयान करूं, मैं तेरी पाकी इतनी बयान करता हूं जिससे तेरा नफ्स, जिससे तू अल्लाह रब्बुल आलमीन राजी हो जाए। कितना आसान कलमा है, खाली वक्त बैठे हो अपनी जबान से हम आसानी से अदा कर सकते हैं। उसके बाद आखिरी चीज मैं बयान करता हूं, बात खत्म करता हूं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अहब्बुल आमाली इलल्लाही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अहब्बुल आमाली इलल्लाही अदवमुहा व इन क़ल्ला, शेख मोहतरम आए तकरीर किया, आपका ईमान जाग गया, आप फर्ज नमाज नहीं पढ़ते थे, आपने पढ़ना शुरू किया तो तहज्जुद भी शुरू कर दिया, आपने पढ़ना शुरू किया नफिल भी पढ़ना शुरू कर दिया। अच्छी बात है, अच्छी चीज है। आप दिन भर मस्जिद ही में पड़े रहे, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में मशगूल रहे, अच्छी चीज है। लेकिन कितने दिन? 4 दिन, 6 दिन, हफ्ता भर, महीना भर, 2 महीना। उसके बाद क्या हुआ? उकता गए, उकताहट हो गई, मन भर गया, फिर वही पुराना आपका अमल। तहज्जुद तो छोड़िए, नफिल नमाज छोड़िए, आपने फर्ज को भी तर्क करना शुरू कर दिया, जज्बा उभरा तो यूं हुआ कि आप तहज्जुद भी आपने शुरू किया। ये चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद नहीं है, ये चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे आमाल को पसंद नहीं करता। अहब्बुल आमाल इलल्लाहि ताला अदवमुहा व इन क़ल्ला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन को बेहतरीन अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक वो है जिस पर मुदावमत बरती जाए, हमेशगी बरती जाए। व इन क़ल्ला, अगरचे वो अमल कम हो। आपने फर्ज नमाज अदा किया, उसके बाद आपने नफिल भी 4 रकात पढ़ लिया, चाहे तो आप 8 रकात भी पढ़ सकते हैं, चाहे तो आप 12 रकात भी पढ़ सकते हैं, लेकिन आप जानते हैं मैं ये पढ़ूंगा, 1 दिन पढ़ सकता हूं, 2 दिन पढ़ सकता हूं, हफ्ता भर पढ़ सकता हूं, महीना भर पढ़ सकता हूं, उसके बाद छोड़ दूंगा। आपने 2 रकात पढ़ना शुरू किया, 4 रकात पढ़ना शुरू किया, आपने उस पर मुदावमत बरती, हमेशगी बरती। अदवमुहा व इन क़ल्ला, अगरचे कम है लेकिन उस पर आपने हमेशगी बरती, मुदावमत बरती, ये आमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन को बहुत महबूब है, बहुत पसंद है। मैंने आपके सामने वो आमाल, उन आमाल को रख दिया जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक बहुत महबूब है, जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत पसंद करता है। ये कि आप मोहब्बत करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए मोहब्बत करें, आप किसी से बुग्ज़ करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए बुग्ज़ करें, आप किसी मुसलमान से बोले, किसी मुसलमान से मिले, इस तरीके से मिले कि उसका दिल खुश हो जाए, वो खुश हो जाए, आपके पास बैठे उसका गम हल्का हो जाए, आप किसी मुसलमान भाई के गम को दूर कर सके, इसी तरीके से आप किसी मुसलमान भाई की तरफ से उसके कर्जे को अदा कर सके, इसी तरीके से आप किसी भूखे को खाना खिलाएं, इसी तरीके से आप किसी मेहमान की मेहमान नवाजी करें,
इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक ये अमल भी बहुत महबूब है कि आप किसी अमल को करें लेकिन आप उस पर हमेशा की बरतें। आइए अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन तू हम तमाम मुसलमानों को, हम तमाम हाज़रीन मजलिस को अपने महबूब बंदों में शामिल कर ले। रब्बुल आलमीन तू हमें उन अमाल को करने की तौफीक दे जो तेरे नज़दीक बहुत महबूब हैं। रब्बुल आलमीन हम में जो लोग मस्जिद से दूर हैं रब्बुल आलमीन तू उन्हें पक्का सच्चा नमाजी बना दे। रब्बुल आलमीन हम में जो मुसलमान भाई मकरूद हैं रब्बुल आलमीन तू उनके कर्ज की अदायगी की सबील अता फरमा दे। आमीन। व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।